दोस्तों, दोनों बहनें खाना खाने के लिए बैठी रहती हैं। तब छोटी बहन लड़के को देखकर अपनी बड़ी बहन से बात करने लगती है। इसी दौरान लड़का मोबाइल चलाते चलाते आता है। लड़की को देखकर वह रुक जाता है और उसकी तरफ आने लगता है। छोटी बहन खड़ी होकर लड़के को टाटा करने लगती है। लड़का उसकी बड़ी बहन को देखने लगता है। तब छोटी बहन उसे अपनी तरफ देखने के लिए कहती है। लड़का उसकी तरफ देखने लगता है। तभी बड़ी बहन लड़के को कुर्सी पर बैठा देती है और खुद मोबाइल चलाने लगती है। लड़का उससे बात करने के लिए कहता है तो लड़की शर्माने लगती है। लड़का कहता है ठीक है, कोई बात नहीं। तभी लड़की अपने दोनों हाथ गालों पर रख लेती है। छोटी बहन मन ही मन सोचते हुए लड़के को अंगूठा दिखा लड़का कहता है ठीक है। फिर छोटी बहन इशारों में अपनी बड़ी बहन से लड़के से बात करने को कहती है, लेकिन बड़ी बहन बात करने में शर्माती रहती है।